असलकुम हाजरीन और नाजरीन अपने ताज़ा कॉलम लगाए न लगे भुजाए न भुजे के साथ आपका दोस्त आमिर हुसैनी हाज़िर है लाहौर सियालकोट मोटरवे पर एक शादीशुदा औरत के साथ हुए रेप के दौरान पंजाब पुलिस की गफलत पर तनकीद ख़त्म नहीं हुई थी कि गुजरावाला में पंजाब पुलिस के एहलकारों की मुबैना दरंदगी का वाक़ा सामने आ गया वाशों से कपड़े फट जाने के बाद वन फाइव पर पुलिस को कॉल करके बुलाने वाली लड़की दो पुलिस एहलकारों के हाथों रैप हुई सी सी पी ओ लाहौर गुजरावाला ने लड़की को जुटलाया वालिद की हिम्मत से मामला मीडिया पर आ गया वाक्य दस दिसंबर को हुआ पुलिस दस दिन तक लड़की पर वाक्य से इंकारी होने के लिए दबाव डालती रही तदम तहरीर इस कदर खौफनाक वाक्य पर सी एम पंजाब ने कोई नोटिस नहीं लिया इससे पहले बहावलपुर में एक रैप का शिकार लड़की ने पुलिस के मुलजमान का साथ देने के रवैये से तंग आकर ख़ुदकुशी कर ली थी पाकिस्तान में रहने वाले ही नहीं बल्कि पाकिस्तान से बाहर रहने वाले भी वजीर आजम इमरान खान और पंजाब के सी एम सरदार उस्मान बुजार से एक ही सवाल पूछ रहे हैं कि नए पाकिस्तान के नए सूबे पंजाब और रिया मदीना के अंदर पंजाब पुलिस का जो किरदार है वो पहले से भी ज़्यादा शर्मनाक और काबिल मजम्मत क्यों हो गया है पंजाब में पांच मरतबा आई जी तब्दील हुए हैं और दर्जनों शहरों में डिस्ट्रिक्ट पुलिस अफसरान भी तब्दील किए गए लेकिन पुलिस का अवाम दुश्मन रवैया और एम एच बदल नहीं पाया क्यों पंजाब में एम एन एस एम पी एस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और दीगर हुकूमती तहदी जमातों के बाज़ार अफरा थानों पर ऐसे ही बासरानंदाज होते हैं ऐसे ही असरानंदाज होते हैं जैसे सबका द्वार में होते आए थे लोग ये सवाल भी करते नजर आते हैं कि अगर सिंध में पुलिस का सियासी किरदार का खात्मा थानों में इंसाफ की फरहमी की पहली सीढ़ी हो सकता है तो फिर यही असूल पंजाब में लागू क्यों नहीं होता सबका दौरे हुकूमत में पंजाब के तमाम अजला के थानों में फ़्रंट डेस्क कायम किए गए थे और ये दावा किया गया था कि अब किसी भी दरखास्त को रद्दी की टोकरी में नहीं डाला जा सकेगा और इंसाफ दहलीस पर मिलेगा लेकिन देखा यह गया है कि जब तक एस एच ओ और उसकी साथी टीम को राज़ी न किया जाए एफ़ आई आर तक का इंदराज बहुत मुश्किल है और इंसाफ मिलना तो दूर की बात खास तौर पर अकेली औरत तो इन थानों में शिकायत लेकर जाए तो उससे उन हरासानी से लेकर रैप तक का खतरा लाख होता है अक्सर थानों में लेडी कास्टेबल एस आई सब इंस्पेक्टर होते ही नहीं हैं अब मर्द पुलिस एहलकारों का रवैया क्या होता है इसका अंदाज़ा आप गुजरावाला में पुलिस एहलकारों की मजलूम लड़की से की जाने वाली ज्यादती से लगा सकते हैं वजीर अजम इमरान खान पर अवाम की तरफ से ये भी शदी तनकीद की जा रही है कि वो सिक्योरिटी एजेंसियों के मावरा अदालत इकदाम पर नोटिस लेने और कानून तोड़ने वाले सरकारी अहलकारों के खिलाफ सख्त इकदाम उठाने का जो दावा करते रहे वो झूठे साबित हुए हैं वजी कानून वजी अजम कानून के नज़दीक सबके बराबर होने का अमली मुजाहरा करके दिखाने में नाकाम रहे हैं अब उनके पास अपने दावे के झूठ निकल आने पर कई उजहर भी हैंशी खुशहाली फिक्र नौजवान रोजगार के मुयसरानी के वादों को भूल कर अपनी इज्जत व आबरू बचाने की फिक्र में लग गए हैं इनकी कमर बिजली गैस के होशरबा बिल तोड़े दे रही है घर का खर्च चलाना बहुत मुश्किल हो चुका है लेकिन सब बातों की परवाह इमरान खान और उनकी टीम को यकसर नहीं है कभी कभी तो ऐसे लगता है जैसे अब तक खुद को और वो अपोजिशन में समझते हैं वो हर बात का इल्ज़ाम हजब अख्लाफ के साथ थोंक कर ज़ुमेदारी से उदा बरा होने की कोशिश करते हैं जैसा कि अब इनकी हुकूमत इनकी है इदारे जितने इनके ताबे हैं उतने तो कभी वो किसी सबक हुकूमत के नहीं हुए थे पंजाब जैसे बड़े सूबे की हुक्मरानी भी उनके पास है लेकिन हमें ऐसा क्यों लगता है कि उनको पंजाब और के पी के में सूर्त हवाल बेहतर बनाने से कहीं ज़्यादा फ़िक्र हुकूमत और अपोजिशन का किबला दुरुस्त करने की है हुकूमत अपने आप को बंद गली में धकेल चुकी है वो इस काबिल भी नहीं है कि गिलगत बल्तिस्तान की आइनी हैसियत के तयन और आइंदा इंतबार बारे फैसलों के लिए इस बेखलाफ को अपने साथ बैठने पर आमादा कर पाए कितने शर्म की बात है कि यह फैसले करने के लिए जी एच क्यू में अजलास बुलाया जाता है इस अजलास में मुसल्ह फाज के सरबराह का ज़्यादा वक्त ये सफाई देने में गुजर जाता है कि इनका कोई सियासी किरदार नहीं है चार दिन के बाद कुल जमाती कॉन्फ्रेंस में अपोजीशन मुश्तरक इलामिया में इस्टैब्लिशमेंट से गैर सियासी होने का मुतालबा कर देती है इससे तो ये तासुर मिलता है कि आर्मी चीफ और डी जी आई एस आई ने हजब अख्तलाफ को जो सफाई दी थी उसे हजब अख्तिलाफ ने मुस्तरद कर दिया है कहा जाता है कि कहा जाता है कि सेलेक्टर्स और सिलेक्टेड दोनों अल्ताफ हुसैन के बाद नवाज शरीफ और उनकी बेटी को आउट करके पंजाब में मुकम्मल फतह चाहते थे नवाज शरीफ की ए पी सी में तकरीर और मरीम नवाज की शिरकत ने एक बार फिर फतह के तसर को दूर कर दिया पंजाब में मुस्लिम लीग के मंबरान को तोड़ने के जो दावे थे वो ठुस साबित हुए हैं नवाज शरीफ और मरीम नवाज की एंटी इस्टैब्लिशमेंट लाइन की मकबूलीत ने शहबाज शरीफ की मसलियत पसंदी को एक तरफ कर दिया है पंजाब में नवाज शरीफ का डिस्कोर्स ही आम पर कारिब नज़र आ रहा है जबकि उधर सिंध में पी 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 को रोल बैक करने का मिशन भी मिशन इम्पॉसिबल साबित हुआ है और इस्टेबलिशमेंट न सिर्फ आसिफ अली जरदारी को झुकाने में नाकाम हुई बल्कि वह सिंधूत के, के सिंध वजर वजीर अली और उनके वजरा को भी झुकाने में नाकाम नजर आई है पाकिस्तान जमुरी तहरीक के नाम से अपोजिशन जमातों का इतहा नवाज लीग और पीपल्स पार्टी में बढ़ती हुई यगानगत ने हुकूमत को ही नहीं बल्कि इस्टेबलिशमेंट के बाला दोस्त जस को भी परेशानी का शिकार कर डाला है इस दौरान पाकिस्तान में शिया कम्यूनिटी के खिलाफ कराची इस्लाम आबाद समेत कई शहरों में फ़िरका प्रस्त रैली ने यह सवाल भी पैदा कर दिया है कि क्या हुकूमत खुद फिर प्रस्त मी तहापसंदनासर को फ्री हैंड दे रही है इस्लामाबाद में मज़बी तहापसंदों के जलसे में डिप्टी कमिश्नर इस्लाम के स्टेज पर फोर्थ शेडूल लिस्ट में शामिल होने वाले अफराद के साथ बैठने की तस्वीर वायरल होने ने भी कई सवाल उठाए हैं हिंदुस्तान के नेशनलिस्ट मीडिया को एंटी शिया बड़ी बड़ी रैलियों से ये मौका भी मिला है कि वो बताएं कि पाकिस्तान में हिंदू क्रिश्चियन, एहमदी सिख तो महब्बी जबर और अताब का शिकार थे ही अब शिया बिरादरी के खिलाफ भी बड़े पैमाने पर मह्बी जबर देखने को मिल रहा है और हज़ारों अफराद की रैलियों में एलानिया काफिर काफिर शिया काफिर के नारे सुनाई देते हैं जबकि शिया बिरादरी की आज़ादारी के जुलूसों पर पाबंदी आयद करने का मतालबा देबंदी फिरके के मुफ्ती आजम मौलाना तकी उस्मानी की तरफ से सामने आया है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर बाजवा ने सत्रह सितंबर दो हज़ार बीस को जी एच यू में बिलावल भुट्टो जरदारी शहबाज शरीफ समेत अपोजिशन की दीगर जमातों के नुमाइंदों के सामने भी पाकिस्तान में फिरका वाराना तनाव के बढ़ जाने बढ़ जाने का जिक्र किया था लेकिन मुझे ये बात समझ में नहीं आती कि वो खुद भी कलदम तनजीमों के रहनमाओं के साथ खड़े नजर आ जाते हैं जबकि कलदम तनजीमों की मूलक गर एंटी शिया रैलियों में शिरकत और इमाम बारगाहों के मुहासरे और इन पर पत्थर बरसाने की फुटेज भी उनकी नज़र से कैसे पोशीदा रह सकती हैं वो जो मश्रा फिरकवारीत के हवाले से अपोजिशन को दे रहे थे वो उन्होंने हुकूमत को क्यों तो नहीं दिया पाकिस्तान में अस्कली स्टैब्लिशमेंट के गैर एलानिया तर्जमान की हैसियत रखने वाला प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक और सोशल मीडिया के सेक्शन हिंदुस्तानी नेशनलिस्ट मीडिया और सोशल मीडिया पर एंटी शिया रैलियों बारे तबसरे और पोस्टों को लेकर यह बावर कराने की कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तान में इसके पीछे रा या भारतीय एजेंट हैं यहाँ सवाल ये जन्म लेता है कि अगर ये भारतीय एजेंटों का काम है तो हुकूमत ने अब तक कलदम तंजीमों के सरबराहों और मज़बी इंतहा पसंदों को हिरासत में लेकर उनसे इस बारे में पूछ पुछ क्यों नहीं की कहीं ऐसा तो नहीं है कि इस्टेबलिशमेंट किरदार और इसके कई के एक किरदारों के मालियाती असासों और कई एक सेक्शन की कमर्शल सरगर्मियों पर तनकीद और मजामत में इजाफे ने फिर वारियत के जिनको से बोतल से बाहर निकाले जाने पर मजबूर तो मजबूर कर दिया हकूमत इस्टबलिशमेंट के अंदर या बाहर जो भी एंटी शिया फसादात का खेल खेलने की कोशिश कर रहे हैं वो बजा तौर पर आग से खेल रहे हैं एक ऐसी आग जो लगाए ना लगे और भुजाए ना भुजे इजाजत दीजिए आपका दोस्त आमिर हुसैन ही